दोस्तों बात करेंगे कि पेट में कई बार गुड़ गुड़ की आवाज़ आती है। आप कोचिंग में बैठे हो, कहीं मीटिंग में बैठे हो, या आपको ऐसा ऑकवर्ड सा फील होता है कि आपके पेट में से आवाज़ आ रही है गुड़ गुड़ की। ये क्यों आती है, समझते हैं इसके बारे में, क्यों आती है, कितना नुकसानदायक हो सकता है, कितना बड़ा रिस्क है, या आप इसके लिए क्या कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं। दोस्तों पेट के अंदर जो आवाज़ आती है वो आती है कहाँ से? आंतों में से। आंतों में क्या होता है, खाना जो खाते हैं अपन लोग, तो पहले तो वो स्टमक में जाएगा। स्टमक मतलब अमाशय, अमाशय के अंदर बहुत सारे केमिकल्स निकलते हैं, एंजाइम्स निकलते हैं, हाइड्रोक्लोरिक एसिड निकलता है। ये सब क्या करता है, खाने को तोड़ता है, छोटे छोटे और पार्टिकल्स में तोड़ता है। दांत ने तोड़ दिया, डाइजेशन तो मुंह से शुरू हो गया, जाहिर सी बात है उसमें सलाइवा मिक्स हो गया, लेकिन स्टमक के अंदर जाके और तोड़ा जाता है ताकि वो डाइजेस्ट होने लायक बन जाए। स्टमक डाइजेस्ट नहीं करता, स्टमक उसको तोड़ डाइजेस्ट करने के लिए तैयार करता है। तो स्टमक भी तभी डाइजेस्ट कर पाएगा जब दांतों ने अच्छे से उसको चबाया होगा, अच्छे से चबाया होगा। लुगदी बन के दांतों से क्या होगा, स्टमक में आएगा, स्टमक उसमें और केमिकल्स को मिलाएगा, एंजाइम्स को मिलाएगा। अब ये जाके आंतों में जाता है। अब आंतें इसको क्या डाइजेस्ट नहीं करेंगी, डाइजेस्ट ही करेंगी, मतलब एब्जॉर्ब करेंगी, ठीक है। तो एब्जॉर्ब करेंगी, डाइजेस्ट करने के बाद एब्जॉर्ब करती हैं। तो छोटी आंत, बड़ी आंत, इनमें क्या होगा कि ये पड़ा रहता है, सड़ता रहता है, और फिर कुछ गैसेस बनती हैं, ठीक है। तो गैस बनती है, तो कई बार आदमी पास भी कर लेता है गैस, ठीक है, फर्ट हो जाता है, और कई बार नहीं करता या डकार ले लेते हैं। तो गैस वो निकलती है, कहीं ना कहीं से निकलेगी, चाहे नीचे से निकले चाहे मुंह में से निकले, डकार के फॉर्म में, या वो फर्ट कर पात देता है, ठीक है। तो एक्चुअल में ये नेचुरल प्रक्रिया है। कई लोगों में गुड़ गुड़ की आवाज़ कब आती है, या तो वो भूखे होते हैं, उनको भूख लगी हो, या कोई इंटेस्टाइन में कोई इन्फेक्शन हो, गैस बहुत ज़्यादा बन गई हो, या बोलना चाहिए कि डिसफंक्शनिंग हो रही है आंतों के अंदर। आते हैं क्या करती हैं, जब वो थोड़ी सी गैस होती है बीच में, तो उसको एडजस्ट करने की कोशिश करती हैं। खाना, गैस, खाना, फूड पार्टिकल, गैस भरी होती है, तो उसको एडजस्ट करती हैं, इधर उधर सरकती है गैस, तो उस वजह से वो ऐसे गुड़ गुड़ की आवाज़ आती है। या कई बार आप ऐसे ज़्यादा भूखे होते हैं, तो आंतों के अंदर क्या गैस भरी रहती है, तो भी वो गैस इधर उधर सरकती रहती है, तो उस वजह से भी आवाज़ आती है गुड़ गुड़ गुड़। आपको लगता है भूख लग रही है, तो वो भी सही सिग्नल है, आपको खाना खाना चाहिए उस टाइम पे। तो इतना क्लियर हो गया कि भाई ये एसिडिटी कारण हो सकता है, क्योंकि आप खाना नहीं खाओगे, एसिडिटी बढ़ेगी। उसके अलावा गैस एडजस्ट हो रही है, या गैस पास नहीं हो पा रही है। अगर जो गैस है वो अगर बाहर निकल जाती है तो ठीक है, पास नहीं हो पा रही तो आपको पेट में कुड़कुड़ कुड़कुड़ होती रहेगी, ठीक है। अब इसमें रिस्क फैक्टर क्या हो सकते हैं? ठीक है भाई, कभी कभार चल जाता है, सफ़र में थे, इधर उधर बैठे थे कहीं पे, तो चल जाता है। अगर आपको हमेशा होता रहता है तो इसका मतलब ये कि भाई आंतें सही से वर्क नहीं कर रही हैं, आंतों में कोई ना कोई इनकम्पैटिबिलिटी हो रही है, या वो सही से वर्क नहीं कर पा रही हैं, इसलिए बार बार हो रहा है। अगर ये ज़्यादा लंबे समय तक बार बार हो रहा है तो समझ लो भैया रिस्क है। क्या रिस्क हो सकता है? आंतों में अल्सर हो सकते हैं, डिओडिनल अल्सर हो सकते हैं, कैंसर हो सकता है, या आईवीएस मतलब कि इरिटेबल बॉवल सिंड्रोम हो सकता है। और जो आवाज़ अपन बोल रहे हैं भाई गुड़ गुड़ की, इसे बॉवल सिंड्रोम से ही कहते हैं, जो कि इसमें आपको आला लगाने के सुनने की ज़रूरत नहीं है, स्टेथोस्कोप यूज़ नहीं कर सकते, इसमें आपको ऐसे ही समझ में आएगा, बहुत तेज़ आवाज़ होती है, ठीक है। तो ये है। अभी बात करें इससे बचना कैसे। देखो बचने के तो ये है कि आपको क्या नहीं करना है। आपको कभी भी पानी ऊपर से नहीं पीना। कई लोगों की आदत होती है पानी ऊपर से ऐसे पी जाते हैं, उससे क्या होगा भाई, पानी के साथ में एयर फंस के रह जाती है और पानी पहुंच जाता है अंदर, और एयर भी पहुंच जाती है। तो खैर आयुर्वेद भी बोलता है भाई कि पानी को हमेशा शिप करके पीना चाहिए, जिससे एयर नहीं पहुंचती। या कई लोग बहुत जल्दी जल्दी खाते हैं तो उनके साथ भी एयर पहुंच जाती है। तो ये एक डायरेक्ट कारण है कि भाई एयर पहुंच रही है, ठीक है। वो खाना डाइजेस्ट होने के बाद गैस बनती है, वो अलग है, ये डायरेक्ट काम है। तो खाना हमेशा चबा के खाओ, पानी हमेशा गिलास से पीना है, आपको ऊपर से नहीं पीना, ठीक है। और आपको शुगर, अगर ऐसी समस्या डेवलप हो रही है, गुड़ गुड़ की आवाज़ बहुत ज़्यादा आ रही है, तो शक्कर, मीठी चीज़ों से दूर रहना, और फैट की चीज़ों से दूर रहना, और सोडा। कई लोगों की आदत होती है, मन में सोच लेते हैं भाई कि सोडा पिएंगे तो खाना पच जाएगा। ऐसा नहीं है, सोडा अलग चीज़ होती है, ठीक है। उस पर मैं एक सेपरेट वीडियो बनाऊंगा, बहुत बड़ा वीडियो बन जाएगा। तो सोडा का सेवन कम से कम करें। सोडा जो होता है, जो आजकल चलते हैं आजकल, वो कम से कम लेना चाहिए, उससे भी गैस प्रोड्यूस होती है, ठीक है। तो अभी क्या करना है, चबा चबा के खाना खाना है, पानी ज़्यादा से ज़्यादा पीना है। पानी जितना ज़्यादा पियोगे खाना उतना जल्दी डाइजेस्ट होगा, और ज़्यादा समय तक भूखे ना रहें।
कम से कम नहीं तो ये समझ लो कि 4-5 घंटे बाद आप कुछ ना कुछ हल्का फुल्का खा लो। कई लोग क्या आदत होती है, सुबह नाश्ता किया तो शाम को ही खाना खाएंगे, या दोपहर में खाना खा लिया तो अब वो रात को 10 बजे खाना खाएंगे। तो ये है, इससे क्या होगा, एसिडिटी बढ़ेगी, गैसेस बनती रहती हैं। और कई लोग लेट नाइट खाना खाते हैं, लेट नाइट भी नहीं खाना चाहिए, ठीक है। और हमेशा सलाद का एक बड़ा लॉजिक है, सलाद वैसे समझते हैं लोग, शादियों में सलाद रख देते हैं और खाओ, खाना खाने के बाद सलाद भी खाओ। हमेशा खाना खाने के बाद नहीं खाना चाहिए, खाना खाने से पहले खाना चाहिए सलाद को, ठीक है। अदरवाइज वो सलाद जो होता है वो रॉ मटेरियल है, वो सड़ता रहता है पेट के अंदर पड़े पड़े। अगर इसको आप पहले खा लोगे तो वो डाइजेस्ट होने में उसको हेल्प मिलती है, ठीक है। तो कोशिश करो फाइबर ज़्यादा से ज़्यादा रखो अपनी डाइट के अंदर। फाइबर और जो ये सब गोल या जो भी आते हैं ये ले सकते हो आप समय समय पे, या जो हरे पत्तेदार सब्जियां होती हैं उनको आप ज़्यादा खाएं, तो ये समस्या दूर हो जाएगी। मैंने आपको बता दी रिस्क फैक्टर क्या है, IBS कैंसर या डिओडिनल अल्सर हो सकते हैं। अब आप डर मत जाना कि आपको पेट में आवाज़ आ रही है तो आपको ये सब हो गया, कभी कभी नॉर्मल होता है। तो आजकल सिर्फ इतना ही दोस्तों। आई थिंक अब आप समझ गए होंगे कि ये गुड़ गुड़ की आवाज़ क्यों आती है। वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक करें। अगर आप चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ऐसे ही वीडियो आपको समय समय पर मिलते रहेंगे। सो आप देख रहे थे ज्ञान ईयर, मैं हूँ शिवम। सो मैं मिलता हूँ अगले वीडियो में दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम।